नमस्कार, मैं अंकित योगी। और अगर आपको सोते समय आपको नाक से आवाज़ आते हैं, मतलब खराटे आती है, आपका मुंह खुला रहता है और नॉर्मली भी आपको ब्रीदिंग करने में प्रॉब्लम होती है, जैसे आप इनहेल तो नाक से करते हैं पर एक्सेल अगर आप माउथ से कर रहे हैं, मतलब आपका हृदय मतलब लंग्स आपका कमज़ोर हो चुका है। इसके कारण आपको फ्यूचर में पार्किंसन जैसे, हार्ट अटैक जैसे और पैरालिसिस जैसे बड़े बड़े गंभीर समस्याएं और भी बहुत सारी समस्याएं आ सकती है। ठीक है, तो इसके लिए जल्द से जल्द आपको योगा स्टार्ट करना है, जिसमें आपको ब्रीदिंग कंपलसरी है, कपालभाति, गहरी लंबी सांस, अनुलोम विलोम, भस्त्रिका और भ्रामरी। और इसके बाद आपको जो है आसन में आपको भुजंगासना, हलासना और धनुरासना, ये 3 आसन करने हैं। आप देखिए जल्द से जल्द आप ठीक हो जाएंगे। और हाँ, इसका कोई दूसरा इलाज भी नहीं है योगा और आयुर्वेद के अलावा। बाकी आप जो भी ऊपर से करेंगे वो आपके लंग्स को और ज़्यादा डैमेज करेगा। तो आप जल्द से जल्द योगा स्टार्ट करें और योगी बने।